जब इस बंदे को लंबे होने के कारण उसके दोस्तों ने अपने साथ फुटबॉल खेलने से मना कर दिया और उसे गरीब कहकर भगा दिया, तो लड़के ने उन्हें चुनौती दे दी कि मैं तुमसे भी अच्छी फुटबॉल बनाकर दिखाऊंगा। वह ठान लेता है कि चाहे कुछ भी हो जाए, मैं इन सारी रबरों को जोड़कर फुटबॉल बनाकर दिखाऊंगा। इसके लिए उसने गोल आकार में छोटी छोटी रबरों को जोड़ना शुरू किया, लेकिन उसे डर भी था कि अगर वह यह चुनौती हार गया तो उसके दोस्त उसका वापस मजाक उड़ाएंगे। कई घंटों की मेहनत के बाद उसने सच में रबर से फुटबॉल बना दी। अब बस इसे टेस्ट करना था। ये असली बॉल की तरह उछलेगी और फिर जैसे ही वह इसे टेस्ट करता है। लेकिन उससे पहले अगर मेरी बिल्ली क्यूट है, एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस बेचारे पप्पी को देखो जो ठंड में भूखा है और कोई भी इसकी मदद नहीं कर रहा। अगर आपका दिल अच्छा है तो कमेंट में छोड़ देना और साथ चैनल को सब्सक्राइब। तो देखो एकदम बॉल की तरह उछल रहा है।